अच्छा भाई, जो लोग रेफ्रिजरेटर ढूंढ रहे हैं एक मीडियम साइज़ का हो, ग्लास डोर हो, रेड कलर में हो। रेड कलर पता नहीं क्यों इतना डिमांड में रहता है, तो ये रेड कलर हमारे पास रीस्टॉक हो चुका है। ये है एक 14 क्यूबिक फीट का डॉलिंस कंपनी का रेफ्रिजरेटर जो कि रेड कलर के अंदर है, ग्लास डोर में है, 12 साल की कंप्रेसर, 4 साल की पार्ट्स की वारंटी के अंदर है और इसकी कीमत है सिर्फ 98,000। इसकी प्रीवियस प्राइस है 1,12,000 जो कि अब सिर्फ 98,000 है। अगर आप ये रेफ्रिजरेटर ऑर्डर करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन पे दिए गए नंबर पे कॉल कीजिए। डिलीवरी चार्जेस इलाका वाइज होंगे। 98,000 में रेफ्रिजरेटर आपको ये मिल सकता है।